इपिकाक ब्रायनिया 30, इपिकाक 30 और ब्रायनिया अल्बा 30। इपिकाक 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में लेने से छोटे बच्चों में अगर सांस फूल रहा है, खांसी आ रही, उल्टी हो रही है, 1 चम्मच पानी गुनगुना बॉयल्ड में आधे कप 1 कप पानी में 5 बूंद दवा डाल दें और उसको चम्मच से छोटे बच्चों में बदल बदल के एक बार इपिकाक 30, फिर आधे घंटे के बाद ब्रायनिया 30 देने से सांस फूलने में आराम हो जाता है। बच्चे के सीने में या बड़े के सीने में कड़ू तेल, सरसों का तेल गरम करके उस पर मालिश करने से, उसमें थोड़ा सा हींग 1 चुटकी कड़ू गरम तेल में, सरसों के तेल में मिला दें। इससे मालिश करने से बहुत जल्दी खांसी, सांस फूलना, पानी बार बार 1 चम्मच दवा आधे घंटे पे बदल बदल के इपिकाक 30 और ब्रायनिया 30 देने से बहुत जल्दी आराम हो जाता है। इसी तरह से खांसी अगर बार बार जल्दी खूब आ रही है, एकोनाइट 30 और इपिकाक 30। एकोनाइट 30 1 कप पानी में 5 बूंद डाल के चम्मच से आधा चम्मच 1 चम्मच पिला दे। फिर आधे घंटे के बाद इपिकाक 30 5 बूंद 1 कप पानी में डाल के चम्मच से बच्चे को पिलावे। बड़े को 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में 5 बूंद डाल के और फिर ब्रायनिया 30 5 बूंद आधे घंटे के बाद दे। इससे बहुत जल्दी सांस फूलना, खांसी आना, बेचैनी, उलझन, बुखार में बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। इस तरह से फास्फोरस 30 खांसी से सीने में अगर बहुत ज़्यादा दर्द है, खांसने में बहुत दिक्कत होती है, तो उसमें फास्फोरस 30 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुने पानी में डाल के बच्चे को 1 चम्मच और बड़े को पूरी गिलास पानी गुनगुना पिला दें। फिर आधे घंटे के बाद ब्रायनिया 30 या 200 5 बूंद 1 कप पानी में डाल के या 1 गिलास पानी में डाल के बच्चे को 1 चम्मच, बड़े लोगों को पूरी गिलास पानी पिलाते जाए हर आधे घंटे। पानी से ही ताकत बढ़ेगा और खांसी, सांस, सीने में दर्द, बुखार, झाड़ा, उलझन, बेचैनी में तुरंत आराम हो जाता है। कभी कभी खांसने से सीने में दर्द के साथ साथ खून भी पतला आने लगता है। उसके लिए फास्फोरस 30 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में देने से खून आना बंद हो जाता है। फिर आधे घंटे के बाद ब्रायनिया 200 या 30 दे दें, आराम बहुत जल्दी हो जाता है। इसमें नेट्रम्योर या नेट्रम सल्फ, नेट्रम्योर 200 या नेट्रम सल्फ 200 या नेट्रम क्लोर 200 बारी बारी से देने से खांसी, सांस फूलना 5 बजे से 7 बजे सुबह बहुत ज़्यादा सांस फूलता है, उसमें तुरंत आराम हो जाता है खांसी आने में। इसी तरह से विरेट्रम अल्बा 30 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में देने से माथे पे पसीना, ठंडा पसीना, सांस फूलना, खांसी आना बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। इरियोडिक्टियोन गिल बारबासेंटा 30 या 200 या 12x देने से भी सांस फूलने में बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। दमा और खांसी में बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। इसी तरह से
ड्रोसेरा 200 खांसी आने से बार बार उल्टी हो जाती है, ऐसे मरीज बोलता है खांसी आने पे करता है, तो उसके लिए ड्रोसेरा 200 दिन भर खांसी आने पे हुपिंग होती है, तो उसके लिए ड्रोसेरा 30 या 200 5 बूंद 1 गिलास बॉइल्ड गुनगुना पानी में घोल के 1-1 चम्मच या 1 गिलास बड़े लोगों को पानी देने से काली खांसी बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। अगर दिन भर खांसी ज़्यादा आ रही है तो काकस कैक्टाई 200 या 30 नंबर की दवा 5 बूंद 1 गिलास पानी में डाल के लेने से खांसी में बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।